आज हम बनाने जा रहे हैं कटहल की सब्जी। इसको अभी उबाल रहे हैं। अब ये उबल जाएगा तो इसको फिर तेल मसाला डाल के इसको फ्राई करेंगे। कटहल देखिए, गरम मसाला, प्याज, टमाटर और फ़ौरन डाल दिए हैं। अब इसमें डालेंगे प्याज। प्याज डाल के इसको 2 मिनट पकाएंगे। प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। इसमें हम डालेंगे कटहल। तो कटहल हमने डाल दिया। कटहल को हमने पानी में उबाला था। इसको 5 मिनट ढकेंगे। 5 मिनट ढके हुए इसको हो गया है। अभी थोड़ा इसको घाट के चलाएंगे। थोड़ा इसको चला देते हैं। ये देखिए, कटहल हमारा प्याज में ही फ्राई हो रहा है। अब ये मेरा कटहल फ्राई हो चुका है। अब इसमें डालेंगे ये अदरक, लहसुन, मिर्चा हमने गिलास में कूटा है। ये अब इसमें डालेंगे और इसको 5 मिनट फिर पकाएंगे। इसको ढक के इसको 5 मिनट इसको ढक के पकाएंगे। इसको हम ढक देते हैं। इसमें हम मोटा मोटा टमाटर काट के डाल दिए। देख लीजिए, मोटा मोटा टमाटर काट के इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम मसाला डालेंगे। तो मसाला लाए हैं इसमें डालने के लिए। मटन मसाला है, चिकन मसाला है और ये हमने खारा मसाला कूट के रखा है। ये हमने मसाला डाल दिया है। ये मसाला डाल के इसको 10 मिनट भूंजेंगे। ये देखिए, 10 मिनट तक इसको इसी तरह बिना ढके भूनेंगे। तो सब्जी भुंजा के तैयार हो गया है। अब इसमें हम डालने जा रहे हैं पानी। पानी डालने जा रहे हैं इसमें हम। पानी डाल दिया। इसको 5 मिनट स्लो आंच पे पकाएंगे। अब ये सब्जी हमारी बनके रेडी हो गई है। अब सब्जी रेडी हो गया है। अब इसमें हम धनिया पत्ता डाल के इसको उतार देंगे। देखिए, कटहल की सब्जी बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, ये गल गया है बढ़िया से।
इसमें हम डाल देते हैं धनिया का पत्ता। इसको उतार देते हैं। ये हो गया हमारा सब्जी रेडी। कटहल की सब्जी हो गई हमारी रेडी।